हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो देख लीजिए मेरे सामने एक यहाँ पे DTH रखा हुआ है, फ्री वाला DT फ्री डिश। इसमें समस्या क्या है इस कार्ड में कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही। अब देखिए आवाज़ भी ऊपर फुल है और लीड भी ख़राब नहीं है। मैंने लीड भी चेंज करके देख रखी है क्योंकि ये मेरी दुकान की है, ख़राब नहीं हो सकती अभी क्योंकि ये बिल्कुल न्यू है। तो देख लीजिए दोनों स्लॉट में लगा दी मैंने, लेफ़्ट में भी राइट में भी, बट इसमें कोई भी आवाज़ साउंड वगैरह नहीं आई। मैं आवाज़ ही फुल कर दे रहा हूँ, देखिए आपके सामने। इसमें कोई भी साउंड मुझे नज़र नहीं आ रहा। तो मैं इसको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करूँगा। दोस्तों मैं चाहता हूँ आप वीडियो को लास्ट तक देखें क्योंकि बहुत अच्छे से समझाऊँगा एक एक टॉपिक, और सारी समस्या मैं इसकी ऑडियो से संबंधित सारी समस्या आपको क्लियर कर दूँगा इस कार्ड में, फ्री वाले कार्ड में। ज़्यादातर समस्या देखने को मिल रही है मुझे काफ़ी कार्ड में, ज़्यादातर देखने को मिल रही है सच में। कुछ ही कम होंगे जो सॉल्यूशन जो जिसमें प्रॉब्लम, जिनमें अलग प्रॉब्लम आ रही है। ज़्यादातर वैसे वो प्रॉब्लम यही देखने को मिल रही है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले तो हम, अगर ये ऐसी कंडीशन फंसती है, हमें वोल्टेज चेक करनी होगी। हमारी सारी वोल्टेज प्रॉपर आ रही है नहीं। हम ग्राउंड लगाएंगे कहीं पे भी जहाँ हमारा लोहे का वो हो वायर। तो देख लीजिए 3.9 आ रही है, मतलब 3.3 है, मतलब 3.3 से थोड़ा सा ऊपर है, कोई दिक्कत नहीं, सही है। तो सेकंड तो ग्राउंड है, तीसरा हमारा 14 पॉइंट है, 12 से ऊपर है तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ हमारी ज़्यादा होगी और यहाँ भी हमारी पूरी आ रही है। तो हमारे यहाँ पे सेक्शन, मतलब वोल्टेज सेक्शन ठीक है। तो वोल्टेज की समस्या नहीं है, ये कार्ड में ही समस्या है। तो हम इसको कार्ड को अलग कर देंगे। पहले तो हम नीचे लगा के देखें कोई ड्राई सोल्ड तो नहीं है। तो देख लीजिए यहाँ पे कोई मुझे वॉइस नज़र नहीं आ रही। तो यहाँ पे हम 2-3 पॉइंट पे लगा के देख सकते हैं, आईसी की पिन पे लगा के देख सकते हैं। आईसी की पिन पे जिधर से फर्स्ट पिन उधर से दूसरी पिन पे लगाएंगे, अगर थोड़ा साउंड आता है तो मान लीजिए सीधी सी आईसी ख़राब है, और बाकी आपका सब ठीक है। यहाँ पे मुझे थोड़ा साउंड नज़र आ रहा है, शायद आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा। तो ये आईसी हम चेंज कर देंगे। तो आईसी चेंज करके तरीका बताऊँगा मैं आपको, इसका चेंज हमें कैसे करना है। दोस्तों वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देना, मैं तो आपके लिए समझाने की बात कर रहा हूँ, वरना आपकी मर्ज़ी है। तो DT फ्री डिश वाले की सॉल्यूशन मैं आज बताने वाला हूँ। तो देख लीजिए ये आईसी हमारी, ये 4558 आईसी है। ये मार्केट में मिल जाती है, 10-15 रुपये की मिल जाती है। आप गौर से देख सकते हैं 4558 4558D लिख रहा है इस पर कोई नहीं, आप 4558 नाम लीजिए। आईसी SMD आईसी कह दीजिए। आपको ये आईसी बहुत ही अच्छे से सस्ती मिल जाएगी और जाते ही मिल जाएगी। 4558 SMD आईसी। तो देख लीजिए इसमें भी यही आईसी लगी हुई है, 4558। देख लीजिए ये ऑडियो की आईसी होती है, इसमें सभी आईसी का अलग अलग काम होता है। इसके ऊपर सेपरेट वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता देना, एक एक वीडियो है मेरे पास, बना दूंगा। तो इस आईसी को हम चेंज करेंगे। इस आईसी को चेंज कैसे करना है, देखिए SMD मशीन से हम इसे नहीं उतारेंगे, क्योंकि SMD मशीन से अगर हम उतारेंगे तो साइड के 1-2 कंपोनेंट भी इसके हमारे उड़ सकते हैं, या थोड़ी एयर कम करके भी चलो कर सकते हैं। बट मैं इसको आयरन से उतारूँगा। कैसे उतारना है आयरन से आप देख सकते हैं। तो आयरन से उतारने का सीधा सा एक तरीका है, एक तरफ की चारों पिन पे सोल्डिंग कीजिए और फिर दूसरी तरफ की चारों पिन पे सोल्डिंग कीजिए, मतलब जब वे सारी पिनें एक दूसरे से टच हो जाएं, तब आप आयरन रखोगे तो एक तरफ से सारी सोल्ड होकर ऊपर की तरफ को आ जाएंगी। या कोई चिमटी ले लें या कोई पेचकस ले लें। तो मेरे पास चिमटी है, मैं चिमटी को ले लूँगा। तो इस चिमटी से आप एक तरफ से उठा सकते हैं हल्का सा, दूसरी तरफ से तब उठाएं जब आपका आयरन उस पर लगा हुआ, वरना प्रिंट फट जाएगा। थोड़ा ध्यान से, वरना आप प्रिंट फाड़ सकते हैं। वैसे मैंने इसको सिंपल तरीका बताया है निकालने का, आईसी बहुत अच्छा तरीका है। थोड़ी देर आयरन रो के रखिए, वरना आईसी पे अगर आपका आयरन बहुत हॉट हो रहा हो तो ये तब भी लिकड़ जाएगी। ध्यान रहे साइड का 1-2 कंपोनेंट नहीं उड़ना चाहिए। अगर बाई चांस आपसे हट जाता है तो आप छोटे आयरन से बाद में SMD से लगा सकते हो। तो भाई होता है किसी किसी से 1-2 कैपेसिटर या 1-2 रेजिस्टेंस उड़ जाती है, मतलब साइड से हट जाती है, तो हम उसको दोबारा लगा सकते हैं कोई भी पुराने कार्ड में से निकाल के, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका कैपेसिटर हो तो उसको छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं। अगर रेजिस्टेंस हो तो एक बार को आप लगाना ज़रूरी है। तो दोस्तों देखिए हमने निकाल लिया आईसी, उसको यहाँ पे थोड़ा सा सफ़ा कर लूँगा पहले। यहाँ पे जितनी सोल्डिंग लगी हुई है उसको सफ़ा कर लूँगा।
याद रहे कि साइड के कंपोनेंट ना छूटें, उन पर आयरन ना लगे, वरना शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो दोस्तों देख लीजिए, मैंने यहाँ से आईसी उतार दी है। यहाँ पे थोड़ा सा अभी पेस्ट नज़र आ रहा है, तो थोड़ा सा यहाँ थिनर मारेंगे और एक ब्रश लेंगे, ऐसा थिनर से इस पर वॉश करेंगे हल्का हल्का, क्योंकि अच्छे से आप सफाई के जितने सफाई के साथ आप इसमें तो आईसी लगाओगे उतनी अच्छे से आपकी काम होगा और आपका नाम भी होगा, जो कोई बाद में देखेगा कि कहाँ कराया था। तो देख लीजिए वैसे सफ़ा हो चुका है और मैं यहाँ पे अब इस आईसी को लगा दूँगा। आईसी को लगाने का सीधा सा तरीका है, आप पहले आईसी पे हल्की हल्की सोल्डिंग कर लें। ये इसकी आईसी है, ठीक है, ये इसकी ऑडियो आईसी। ऑडियो आईसी का लगाने का तरीका है कि इसमें बिंदी होती है और बिंदी इधर की तरफ होती है, उसमें भी इधर ही तरफ होनी चाहिए, कटिंग इधर की तरफ होनी चाहिए, तो उधर की तरफ से लगाना है, तो मैंने पहले बता रखा है। तो हम इसको ऐसे ही रख देंगे, पहले इसमें सोल्डिंग करेंगे हल्की हल्की दोनों तरफ से, और बारीक वाले आयरन से हम इसको लगाएंगे इसमें, क्योंकि इसमें बड़े से नहीं लगाएंगे। बड़े से लगा सकते हैं आपकी अगर बिट बारीक हो, मेरे पास बारीक आयरन है। इसको हम देख लीजिए मैंने कितना बारीक आयरन लिया है, पेंसिल आयरन होता है, एसएमडी वाला आयरन भी बोलते हैं वैसे इसको। तो हम चिमटी से पकड़ेंगे और इसको बिल्कुल सेट जहाँ पे इसका फ्रेम है वहाँ पे रखेंगे और एक पिन पे सोल्डिंग करेंगे, फिर कोने की ये पे या दूसरी नंबर पे करते जाएंगे। ऐसे ही हम इसकी सारी पिनों पे सोल्डिंग करेंगे। तो देख लीजिए, थोड़ा मैं जूम करता हूँ दोस्तों, आपको दिख तो गया होगा वैसे कौन से नंबर की आईसी है। ये नंबर आईसी आप सेम वही लगाना है, आपको गलत नंबर नहीं लगाना, वरना आपकी आईसी नहीं चलेगी। दोस्तों मैं बहुत अच्छे तरीके से समझाता हूँ, शायद ऐसे कोई समझाता भी ना हो, या कोई समझाता हो बात अलग है, पर मैं बहुत क्लियर समझाने की कोशिश करता हूँ कि मेरे दर्शक सभी अच्छे समझ जाएं और इस काम को घर पे बैठे कर सकें, क्योंकि मुझे यूट्यूब से इतनी अर्निंग नहीं होती, इतनी क्या अभी तक एक भी रुपया नहीं है सच बताऊँ तो मैं मेहनत करके वीडियो डालता रहूँगा कि कोई किसी के कुछ काम आ सके। तो दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पे कर दिया है, आईसी लग चुकी है। यहाँ पे एक तो सोल्डिंग आपस में मिली हुई थी, उसको हटा देंगे और फिर इसकी जो आठों के आठों पिनों में बिल्कुल अच्छी सोल्ड होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं सोल्ड हो गई है। तो इसको थोड़ा एक बार ब्रश से अच्छे सफा कर देंगे। इसको भी ऐसे ही थिनर से सफा कर देंगे। उसके जो देगा ना 500 तो 400 तो उसमें अपना काम है। तो दोस्तों देखिए, इस पर भी हल्का सा ऐसे थिनर लगा के, जो हमारा दांत उनका ब्रश होता है जिससे हम टूथब्रश बोलते हैं, उससे से अच्छे सफ़ा कर लेंगे। दोस्तों आप इसकी जगह पेट्रोल भी यूज़ कर सकते हैं, जो मतलब जल्दी से उड़ जाए, या फिर इस पर हल्का सा आप फिर मशीन भी मार सकते हैं, एयर गन वाली, हॉट एयर गन, जिससे कि इस पर से सारा मॉइस्चराइज़र उड़ जाए। वैसे थिनर से कोई समस्या या प्रॉब्लम नहीं बनती, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पे आईसी लगा दी है। दोस्तों अगर आप प्लीज़ मेरे चैनल पर आप नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं बहुत अच्छी वीडियो डालता हूँ और मैं रियल वीडियो डालता हूँ, कोई फेक वीडियो नहीं डालता। और वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, क्योंकि वो भी इस इंफॉर्मेशन को लें। ये 10 से 15 रुपये की आईसी आती है, ज़्यादा इसमें काम नहीं होता, 150 से 200 रुपये भी ले लेते हैं बहुत से। तो इन वीडियो में जो आपके सामने शेयर करना था दोस्तों। देखिए मैं इसको चेक करता हूँ ज़रा, मुझे लगता है जैसे कि साउंड आ रहा है दोस्तों, देख लीजिए आप देख सकते हैं दोस्तों। मैं आवाज़ बढ़ा रहा हूँ घटा रहा हूँ तो वर्क कर रहा हूँ, देख लीजिए। मैं इसको चेंज कर रहा हूँ तो देख लीजिए अच्छे से आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों बहुत अच्छे से काम कर रही है आईसी और बिना किसी प्रॉब्लम के। देख लीजिए दोस्तों, गाना प्ले हो रहा है, मतलब आवाज़ अच्छे से आ रही है, कोई समस्या नहीं है। मेरी एलईडी काफ़ी दूर है कैमरे से, इसलिए आवाज़ आपको थोड़ी मंदी नज़र आ रही है। देखिए दूसरा स्लॉट भी चल रहा है, तो वीडियो को मैंने हटा के दोबारा लगाई, क्योंकि ऑडियो डायरेक्ट होती है मेरी इसकी जो एलसीडी है। तो देख लीजिए वर्क बहुत अच्छे से कर रहा है, यही कार्ड आपके सामने सब कुछ है। आपको मैं पहले बताऊँगा, कोई दोस्तों वीडियो फेक नहीं डालता। तो दोस्तों देखिए वर्क पूरा अच्छे से कर रहा है। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, क्योंकि मैंने सभी वैसे इसमें सॉल्यूशन आपका कर दिया है। जो आपकी समस्या थी वह मैंने हल इसमें कर दी है। ज़्यादातर दोस्तों इसमें देखिए आईसी की समस्या आती है,
22 वोल्टेज की वजह से भी ये समस्या नहीं आती। तो देख लीजिए बिल्कुल ओके है। तो आज की हमारी वीडियो में यही था। ये मेरी आईसी हैं जो मैंने पुरानी निकाली थी इसमें से, और ये जो मैंने नई लगाई है ये मेरी SMD आईसी है 4558। तो दोस्तों कुछ प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। और वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। आज के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।